तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरा एक और न्यू व्लॉग में। जैसे कि हमने ओमकारेश्वर की यात्रा पूर्ण करने के बाद सीधा इंदौर पहुंचे। इंदौर में हम चिड़ियाघर घूमने के लिए आए हैं। जैसे कि इसे कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय इंदौर जू के नाम से जाना जाता है। यहाँ सभी प्रकार के जानवर पाए जाते हैं। पर व्यक्ति पे 20 रुपये की टिकट लगती है यहाँ पे घूमने के लिए।
जैसे गाइस पूरा चिड़ियाघर घूमने के बाद हम गेट के बाहर आ चुके हैं। अब इसके बाद हम सीधा उज्जैन के लिए निकलेंगे यहाँ से। उज्जैन का ब्लॉग हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो प्लीज़ एक बार जाके ज़रूर देखिए। वीडियो कैसा लगा शेयर करें, कमेंट्स करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।